हिमाचल में एक ऐसा मंदिर है जहां पर अगर लोग ताली बजाते हैं तो उस मंदिर से डमरू की आवाज आती है। मैं बात कर रहा हूं जटोली शिव मंदिर की। यह मंदिर हिमाचल प्रदेश के सोलन में स्थित है। इस मंदिर की ऊंचाई लगभग 111 फीट है। यहाँ के लोगों का मानना है कि पौराणिक काल में भगवान शिव जी यहाँ आए थे। इस मंदिर को बनने में लगभग 39 वर्ष लगा है। ये मंदिर एशिया का सबसे ऊंचा शिव मंदिर भी माना जाता है। यहाँ सिर्फ भारतीय ही नहीं बल्कि विदेशों से भी भक्तों की बड़ी संख्या में बाबा भोलेनाथ के दर्शन के लिए आते हैं। और इस मंदिर की खास बात यह है कि यहाँ पर ठपठपाने से इस मंदिर की पत्थरों में से भगवान भोलेनाथ की डमरू की आवाज सुनाई देती है। क्या आप इस मंदिर में भगवान शिव जी की दर्शन करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।